देखो इसीलिए कभी किसी कछुए को मत मारना, क्योंकि ये कछुआ किस्मत से ही बड़ा हो पाता है। दरअसल माँ कछुई समंदर किनारे एक गड्ढा खोदकर उसमें अंडे देकर फिर उसे बंद करके हमेशा के लिए चली जाती है और बेबी कछुए दुनिया में आने से पहले ही अनाथ हो जाते हैं। फिर जब ये अंडे से बाहर आते हैं तब कई तो वहीं रेत में ही दबे रह जाते हैं और जो जिंदा रेत से बाहर निकल आते हैं वो फिर समंदर तक पहुंचने के लिए चल पड़ते हैं, जहाँ बीच रास्ते में इन पर समुद्री केकड़े अटैक करते हैं और कई को मार डालते हैं। कुछ को जलकौवे उठाकर ले जाते हैं और कुछ को दूसरे परिंदे खा जाते हैं। कुल मिलाकर पानी तक पहुंचते पहुंचते सैकड़ों बच्चों में से कोई एक आध ही जिंदा बच पाता है। अब जब इतना छोटा टर्टल बेबी समंदर में पहुंचता है तो अब वहाँ उसे दूसरे समुद्री जीवों से खतरा होता है। अगर वो इन सब से बचकर किसी तरह बड़ा हो भी जाए तो कई बार इंसान इन्हें पकड़ लेते हैं। अब बताओ कितनी रिस्की जिंदगी।